like a Hellcat. दिस वीडियो इज़ ब्रॉट यू बाय द वसीम मोटर्स एंड अगर आप मुल्तान में रहते हुए कोई भी बाइक लेना चाहते हैं तो आप अनीस असलम साहब से रब्ता कर सकते हैं। आपकी स्क्रीन पर नंबर्स आ रहे होंगे, मैं डिस्क्रिप्शन में भी मज़ीद डिटेल डाल दूंगा, जाके चेकआउट कर लीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक विद अनदर एक्साइटिंग वीडियो। होप सो आप लोग सब फाइन होंगे और अपनी ज़िंदगियां अच्छे से गुजार रहे होंगे। मैं आपका होस्ट सैयद मोहम्मद एक और वीडियो के साथ हाजिर हूं। आज हम बात करने वाले हैं यूनाइटेड के स्पेक्स के हवाले से कि यूनाइटेड के स्पेक्स क्या हैं, क्या इस मॉडल में चेंजेस आई हैं। उस हवाले से मैंने आपको पहले एक अपडेट दे दी थी, तो आज हम इसके स्पेक्स के हवाले से बात करेंगे, प्राइस आपको बताऊँगा और उसके साथ साथ देखें क्या ये बाइक वैल्यू फॉर मनी प्रोवाइड करती है आपको या नहीं। सब का सब इस वीडियो में आपको इंशाल्लाह मैं क्लियर करने वाला हूँ। तो अगर वीडियो चैनल पर पहली दफ़ा आए तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि आपसे कोई भी अपडेट मिस ना हो। सबसे पहले आप यहाँ पर अपनी स्क्रीन पर ग्राफिक्स देख सकते हैं, काफ़ी अच्छे ग्राफिक्स निकाले हैं और मैं इंशाल्लाह जल्दी कोशिश करूँगा यहाँ पर आपके लिए ब्लैक के ग्राफिक्स भी शो करूँ। रेड के ग्राफिक्स आपको कैसे लग रहे हैं आपकी स्क्रीन पर मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन कीजिएगा। हमारे पास यहाँ पर काफ़ी भाईजान मुझसे पूछ रहे थे कि भाई इसमें चेंजेस आई हैं नहीं आई। मैंने पिछले वीडियो के अंदर काफ़ी सारी चेंजेस आपको मेंशन की थी, लेकिन उस हवाले से भी लोग कंफर्टेबल नहीं थे कि वो हमें प्रूफ दें कि चेंजेस आई भी हैं एक्चुअल में या नहीं आई। तो आपके सामने एक पिक्चर शेयर कर रहा हूँ जो यूनाइटेड ने खुद अपनी वेबसाइट पर शेयर की है। आप देख सकते हैं ये पिक्चर में क्लियरली यहाँ पर डिफरेंट पार्ट्स के ऊपर मेंशन किया गया है, जिसमें इसकी क्वालिटी को बेहतर किया गया है, ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी को बेहतर किया है, पेंट क्वालिटी को बेहतर किया गया है और इसके साथ साथ इसकी परफॉर्मेंस को बेहतर बनाया गया है और दीगर छोटे मोटे नट एंड बोल्ट्स में भी चेंजेस की गई हैं और साथ साथ जो है वो टायर्स की क्वालिटी को, सीट्स की क्वालिटी को, यानी कि सीट्स को ज़्यादा स्मूथ और ज़्यादा अच्छा कर दिया गया है। अब आपको सीट्स काफ़ी कंफर्टेबल देखने को मिलेंगी। तो इस तरह की थोड़ी बहुत चेंजेस जो है वो इस बाइक के अंदर की गई हैं, जिसको कंपनी ने बाकायदा तौर पर यहाँ पर मेंशन भी किया है। उसके साथ साथ फ्रंट की हेडलाइट में भी चेंज आया है, यानी कि फ्रंट की हेडलाइट की जो थ्रो थी वो पहले से बेहतर कर दी गई है। अब आपको पहले से बेहतर और अच्छी और शार्प जो है वो फ्रंट की हेडलाइट देखने को मिलेगी। इसी तरह यहाँ पर इंडिकेटर्स की क्वालिटी को भी इम्प्रूव किया गया है और रेयर साइड के ऊपर भी जो है वो जो बैक की लाइट है उसको भी बेहतर बनाया गया है। और ओवरऑल जो बाइक का एक पिछले मॉडल के मुकाबले में उसको काफ़ी ज़्यादा इन्हांस करने की कोशिश की गई है, यानी कि उसकी क्वालिटी को, उसकी शार्पनेस को अभी आप यहाँ पे अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि काफ़ी शाइनी यहाँ पर आपको टैंक मिल जाता है और काफ़ी शाइनी आपको यहाँ पर ग्राफिक्स मिल जाते हैं। उसकी मेन रीज़न ये है कि पेंट क्वालिटी को यहाँ पर टैंक पर और बॉडी पर जो है वो इम्प्रूव किया गया, जिससे आपको काफ़ी ज़्यादा बाइक शाइनी मिलती है। और इसके अंदर बाकी दीगर छोटी चेंजेस की गई हैं, जिससे बाइक की हीटनेस भी कम होगी, बाइक जल्दी कूल हो जाएगी, जैसे होंडा में चेंजेस की गई थी। और उसके साथ साथ आपको बाइक के अंदर जो है वो एक स्मूथ रनिंग देखने को मिलेगी, यानी कि पहले के मुकाबले में बाइक परफॉर्म भी ज़्यादा करेगी। अब बात करते हैं इसकी टेक्निकल स्पेसिफिकेशन के ऊपर कि इसमें हमें टेक्निकल स्पेसिफिकेशन कौन से मिल जाती हैं, फिर आपको प्राइस के बारे में बताऊंगा और फाइनल अपना डिसीजन दूंगा इस बाइक के रिलेटेड, ताकि आप लोगों को परचेज़ करने में आसानी हो सके। यहाँ पे मूव करते हैं इसकी टेक्निकल स्पेक्स के बारे में और आपको यहाँ पर टेक्निकल स्पेक्स बताता हूँ कि इसमें में टेक्निकली क्या क्या चीज़ें अवेलेबल हैं और क्या मेजर चेंजेस इसमें आए हैं टेक्निकल तौर पे। तो गाइज़ यहाँ पर आपको बता दूँ जो इस बाइक के अंदर आपको इंजन मिलेगा वो 4 स्ट्रोक सिंगल सिलेंडर ओवरहेड वाल्व टेक्नोलॉजी का मिलता है। जैसे कि आप हमारे प्यारे भाई जानते होंगे, जो लोग जानते हैं कि ओवरहेड कैम टेक्नोलॉजी क्या होती है उन लोगों को तो पता है, लेकिन जो लोग ओवरहेड कैम टेक्नोलॉजी को नहीं जानते तो उन लोगों को बताता जाऊँ कि ये टेक्नोलॉजी जो है वो एक तो आपकी बाइक की परफॉर्मेंस को इंप्रूव करती है, वाइब्रेशन को रिड्यूस करती है और आपकी बाइक में स्मूथ रनिंग प्रोवाइड करती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो मीटर है इसके अंदर ग्राफिक्स को चेंज किया गया है। और अगर मैं आप लोगों को यहाँ पे मेंशन करता जाऊँ, होंडा ने जो अपनी बाइक लॉन्च की थी तो मीटर के ग्राफिक्स चेंज नहीं किए थे, लेकिन यहाँ पर मुझे यूनाइटेड के काफ़ी अच्छा लगा कि ग्रीन कलर में और वाइट और रेड 3 कलर्स के अंदर इन्होंने जो है वो अपने मीटर के ग्राफिक्स को चेंज किया है, जो काफ़ी अच्छे लगे हैं। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ मेंशन करता जाऊँ कि इसके अंदर कोई सेल्फ स्टार्ट ऑप्शन आपको नहीं मिलती। मे भी पॉसिबल है जो इसका अलॉय रिम वाला मॉडल आता है तो 2022 के अंदर आपको उसके अंदर सेल्फ स्टार्ट ऑप्शन प्रोवाइड कर दी जाए, वो जैसे इंशाल्लाह लॉन्च होगा तो उसका भी रिव्यू जल्द ही आपके लिए लेकर आऊँगा। यहाँ पे बात करें इस बाइक के बोर एंड स्टॉक की, 47 का बोर है और 41.4 का आपको यहाँ पर स्टॉक देखने को
मिल जाता है। उसके साथ साथ यहाँ पर गाइज मूव करते हैं इसके शॉक्स की जानिब। आप लोगों को बता जाऊँ, यहाँ पे कंपनी का कहना है कि उन्होंने शॉक्स की क्वालिटी को पहले से ज़्यादा बेहतर बना दिया है, पहले से ज़्यादा मजबूत कर दिया। अब आपको शॉक्स की क्वालिटी पहले से इम्प्रूव्ड देखने को मिलेगी। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि इस बाइक के अंदर आपको मिल जाते हैं डायमंड्स के टायर्स। तो यहाँ पर जो है वो डायमंड के टायर्स लगाए गए हैं जो काफ़ी अच्छी क्वालिटी के आपको यहाँ पर अवेलेबल हैं। और ये जो टायर है, जो फ्रंट का टायर है, वो आपको मिलता है 2.25/17 एंड रेयर साइड पे आपको 2.50/17 का मिल जाता है। सो गाइस, टायर्स की क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है और यहाँ पे कंपनी ने कहा है कि हमने अपनी टायर की क्वालिटी को भी पहले से मजबूत करने की कोशिश की है। उसके साथ साथ यहाँ पर आपको जो एवरेज है वो भी अब पहले से बेहतर देखने को मिलेगी, क्योंकि कंपनी का कहना है कि यहाँ पर हमने इंजन को भी पहले से स्मूथ और पहले से बेहतर बनाया है और अब आपको इंजन की परफॉर्मेंस के साथ साथ इंजन आपको एवरेज भी काफ़ी बेहतर देने वाला है। मज़ीद बात करें इस गाइस की इसकी डायमेंशंस के हवाले से, जो इसकी लेंथ है वो 1897 की है। और यहाँ पर मैं बात करूँ पेट्रोल फ्यूल टैंक के हवाले से, जो इसका फ्यूल टैंक है वो 9 लीटर का आपको फ्यूल टैंक मिल जाता है। डिस्प्लेसमेंट आपको इस बाइक के अंदर मिलती है 78 क्यूबिक सेंटीमीटर की, जो मेरे ख्याल में काफ़ी ज़्यादा अच्छी है और यही वजह है कि इस बाइक के अंदर आपको टॉप स्पीड और परफॉर्मेंस बेहतर मिलेगी। सीट आपको काफ़ी कंफर्टेबल मिलेंगी एज़ कम्पेयर टू प्रीवियस मॉडल। बैक लाइट्स और बैक इंडिकेटर्स भी क्वालिटी में इम्प्रूव कर दिए गए हैं। मज़ीद बात करें यहाँ पे ट्रांसमिशंस के हवाले से, 4 स्पीड ट्रांसमिशन इसमें दिया गया है और फ्रेम जो है वो बैकबोन टाइप का है। ग्राउंड क्लियरेंस 135 mm की है और उसके साथ साथ जो इसका ओवरऑल वेट है वो 88 kg का है। तो अगर मैं यहाँ पर कंक्लूड करूँ तो बाइक की परफॉर्मेंस को, बाइक की एवरेज को, बाइक की क्वालिटी को और उसके साथ साथ बाइक के डिफरेंट पार्ट्स को पहले के मुकाबले में कंपनी ने काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव किया और उसका मुज़ाहिरा उन्होंने जो है वो अपनी जो वेबसाइट पे शो भी किया है कि उन्होंने क्या क्या चीज़ें इम्प्रूव की हैं। वो मैंने डिटेल से पहले एक वीडियो बना दी है, अगर आपने नहीं देखी तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगा, प्लीज़ चेक दिस वीडियो। उसके साथ साथ गाइज़ आप देख सकते हैं कि लुक वाइज बाइक बिल्कुल सेम है, यानी कि लुक वाइज उसमें कोई भी अपग्रेड नहीं आया, लेकिन ग्राफिक्स चेंज किए गए हैं और ग्राफिक्स मुझे पर्सनली बहुत अच्छे लगे हैं यार। बहुत ही खूबसूरत और डिसेंट से जो ग्राफिक्स डिज़ाइन किए हैं। ब्लैक कलर में भी इंशाल्लाह जल्द आपके लिए लेके आऊँगा, लेकिन आप मुझे स्क्रीन पे देख के ज़रूर बताइएगा कि ये ग्राफिक्स कैसे लगे आपको एज़ कम्पेयर टू होंडा का जो CD70 है उसके मुकाबले में। मेरे ख्याल में ये ग्राफिक्स ज़्यादा डिसेंट बनाए गए हैं होंडा 70 के मुकाबले में। अब आपकी अपनी पर्सनल ओपिनियन हो सकती है, ये मेरे से वेरी भी कर सकती है, लेकिन मेरी ओपिनियन के हिसाब से काफ़ी अच्छे ग्राफिक्स डिज़ाइन किए गए हैं। अब फाइनली हम मेन पॉइंट के ऊपर आते हैं, जो कि है प्राइस को लेकर। तो इस बाइक की जो प्राइस है इस वक्त लेटेस्ट जो चल रही है वो 56,500 रुपये चल रही है। एक चीज़ मेंशन करता जाऊँ, ये आपको शोरूम टू शोरूम थोड़ी सी वैरी मिल सकती है, क्योंकि जो भी लोकल मैन्युफैक्चर या लोकल बाइक्स आती हैं उनकी प्राइसेस में शोरूम टू शोरूम 2-4 हज़ार का फ़र्क आ जाता है। जैसे आप होंडा की बाइक की प्राइस देखते हैं तो हर शोरूम पर आपको सेम ही मिलती है जो आपको वेबसाइट पर अवेलेबल होती है, लेकिन इन बाइक्स के अंदर थोड़ा बहुत प्राइस का डिफरेंस आता है। तो उसके लिए आपने परेशान नहीं होना, आप डिफरेंट शॉप्स पे विज़िट करें, डिफरेंट शोरूम्स पे विज़िट करें और बारगेन करके अपने लिए बेस्ट ऑप्शन चूज़ करें। लेकिन यहाँ पर अगर आप मुल्तान में रहते हुए लेना चाहते हैं तो मैं आप लोग को बिल्कुल प्रेफर करूँगा कि आप वसीम मोटर से रब्ता कर सकते हैं। तो अनीस असलम साहब वहाँ पर आपको इंशाल्लाह अच्छी सर्विसेज भी देंगे, उसके साथ साथ आपको अच्छे रेट पे बाइक मिल जाएगी। उनका मैं नंबर डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ, जाके चेकआउट कीजिए, उनसे रब्ता कीजिए, पर्सनली जाके बाइक को विज़िट भी कीजिए और अपने लिए बाइक को सिलेक्ट कीजिए। फाइनली अपनी ओपिनियन दूँ इस बाइक के रिलेटेड, तो मेरे ख्याल में एक अच्छा यहाँ पे मॉडल लॉन्च किया यूनाइटेड वालों ने, और अगर होंडा के मुकाबले में प्राइस कंपैरिजन देखें तो वो बहुत बड़ा है। तो उस हवाले से मैं यही कहूँगा कि एक अच्छी यहाँ पर जो है वो यूनाइटेड ने कोशिश की है 2022 में, और जो जो छोटी मोटी इंप्रूवमेंट्स लाए हैं उससे इनकी बाइक मज़ीद बेहतर हो जाएगी 2022 के प्रॉस्पेक्टिस से। लेकिन गाइस देखना होगा, ये बाइक जो है वो जब 6 महीने साल चलेगा तब ही हम इसको बेस्ट मॉडल कह सकते हैं। लेकिन अभी के लिए मैं यही कहूँगा कि एक डिसेंट और अच्छा मॉडल है और अच्छे प्राइस सेगमेंट में इसको लॉन्च किया गया। सो गाइस इंशाल्लाह मैं इसका जल्द ही कंपैरिजन लेके आऊँगा होंडा 70 के साथ 2022 मॉडल, और रोड प्रिंस का मॉडल भी लॉन्च हो चुका है, मैंने उसका रिव्यू भी कर दिया, वो भी जाके देख सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा। तो उसके साथ भी आपको इसका कंपैरिजन शो करूँगा ताकि आपको मज़ीद क्लैरिफाई हो सके कि आपको कौन सी बाइक लेनी चाहिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और किसी सोशल मीडिया के ऊपर अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ भी शेयर कीजिएगा। मुझे दीजिएगा इजाज़त, इंशाल्लाह किसी अगली वीडियो में मिलूँगा। टेक केयर ऑफ़ यू, अल्लाह हाफिज़।